दोस्तों आज हम आए हिटाची के 3 डोर फ्रिज की कंप्लेंट पे, जो कि 400 लीटर के आसपास स्टोरेज वैल्यू है इसकी। और इसमें कंप्लेंट है जब हम डोर को खोलते हैं तो आवाज़ बंद हो जाती है, और जब हम डोर को क्लोज कर देते हैं तो आवाज़ होने लगती है। तो उसी आवाज़ को चेक करने के लिए हमने फ्रिज को खोल लिया है। आप देख सकते हो जब हमने इसको खोला तो ये सामने जो डक लगी हुई है उसमें एक फ़ैन होता है, और उसके फ़ैन की पंखड़ी तक आइस इसमें जमी हुई है। ऐसा क्यों हो रहा है उसको चेक करने के लिए हमने इसको खोल लिया है, और इसकी डिफ्रॉस्ट साइकिल में जो भी पार्ट हैं, डिफ्रॉस्ट सेंसर, हीटर, थर्मल फ्यूज, सारी चीज़ें हमने चेक कर ली हैं। सारी चीज़ें परफेक्ट हैं। इस फ्रिज की डोर ओपनिंग ज़्यादा है। यहाँ पे जो काम करने वाले हैं वो काफ़ी देर तक इस फ्रिज को खोले रखते हैं, और मॉइस्चर का टाइम है जिसकी वजह से काफ़ी सारा मॉइस्चर एंटर कर जाता है और वो एवोपरेटर कॉइल पे जम जाता है, जिसकी वजह से ओवर आइस हो जाता है फ्रिज। बाकी कोई भी पार्ट ख़राब नहीं था, हमने कस्टमर को अच्छे से समझा दिया, वापस से इसको हमने पैक कर दिया है। दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।